क्या आपको ये पता है कि दुनिया की सबसे मस्कुलर डॉग ब्रीड कौन सी है, जो कि मस्कुलर होने के साथ साथ काफी खतरनाक भी होती है। अगर आप इस डॉग के बारे में नहीं जानते हो तो जरूर जान लें। तो चलिए शुरू करते हैं। वही मस्कुलर डॉग की बात करें तो मस्कुलर डॉग ब्रीड है पिटबुल, जो कि अपने नाम से ही खतरनाक होती है। वैसे मस्कुलर डॉग होने के साथ साथ काफ़ी खतरनाक भी होते हैं, जिन डॉग्स को कई देशों में बैन भी कर दिया गया है। अगर इस डॉग की बॉडी की बात करें तो इन डॉग्स की बॉडी किसी बॉडी बिल्डर से कम नहीं। इन डॉग्स का बॉडी फुली मस्कुलर होती है, जो कि दिखने में काफ़ी डरावने लगते हैं। वहीं इन डॉग्स की बॉडी पर आप आसानी से एक एक कट्स और मसल को देख सकते हैं। इन डॉग्स की उत्पत्ति अमेरिका में हुई है और इन डॉग्स की डाइट काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।